सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आज मैं आपको बलगम या कफ ज़्यादा बनने की समस्या का बहुत ही बेहतरीन घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं। दोस्तों, कुछ लोगों को छाती में बार बार बलगम बनने की समस्या होती रहती है। सर्दी के मौसम में या मौसम के बदलने के कारण हमें सर्दी जुकाम हो जाता है, जिसके साथ ही साथ खांसी भी हो जाती है और सीने या छाती में कफ भी जमा हो जाता है। दोस्तों, छाती में बलगम जमने के कारण छाती में भारीपन महसूस होता है, लगातार छींकें आती हैं और सर्दी जुकाम के कारण कभी कभी सांस लेने में भी तकलीफ होती है। सीने में बलगम जमने का कई कारण हो सकता है, जैसे कि सर्दी जुकाम, फ्लू, साइनस, वायरल इन्फेक्शन, ज्यादा ठंडी चीजों का प्रयोग करना आदि। दोस्तों, छाती में बलगम का जमना एक आम समस्या है, लेकिन अगर बलगम आपकी छाती में लंबे समय तक जमा रहे तो आपको अन्य श्वास संबंधित समस्या हो सकती है, इसलिए इसका इलाज बेहद जरूरी है। दोस्तों, आज जो मैं आपको घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ, इससे आपके छाती में बार बार बलगम बनने की समस्या कुछ ही दिनों में समाप्त हो जाएगी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इस समस्या से छुटकारा पाने का रामबाण व बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा बता देता हूँ। लेकिन दोस्तों, वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको इस नुस्खे से जुड़ी एक बहुत ही महत्वपूर्ण टिप्स भी बताऊंगा, जिसका प्रयोग आपको इस नुस्खे के साथ ही साथ करना है। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको ले लेना है हर्रे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हर्रे है। ये आपको मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, आपको हर्रे मार्केट से खरीदना है और इसे अच्छी तरीके से धो करके सुखा लेना है। सुखाने के बाद दोस्तों, आपको इसे पीस लेना है। पीसने के बाद आपको इसका पाउडर कुछ इस तरीके से बना लेना है। दोस्तों, इस तरीके से आपको इसका पाउडर तैयार कर लेना है। अब दोस्तों, आपको 1 चम्मच हर्रे का चूर्ण ले लेना है। तो इस तरीके से आप हर्रे का 1 चम्मच चूर्ण ले लीजिए। इस तरीके से आपको हर्रे का 1 चम्मच चूर्ण ले लेना है और आपको इसमें मिलाना है करीब 2 चुटकी सेंधा नमक। जी हाँ दोस्तों, सेंधा नमक भी आपको मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा। इस तरीके से दोस्तों, आपको सेंधा नमक 2 चुटकी इसमें ऐसे मिला लेना है। मिलाने के बाद दोस्तों, आपको इसका सेवन रोजाना दिन में 2 टाइम करना है। जी हाँ दोस्तों, दिन में 2 टाइम इसका सेवन करने से आपको बार बार बलगम बनने की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा है। अगर आप इस नुस्खे का प्रयोग रोजाना करेंगे तो आपको बलगम बनने की समस्या से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ, जिसका प्रयोग आपको इस नुस्खे के साथ ही साथ करना है। 2 चम्मच अदरक के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 टाइम चाटने से बलगम बनने की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही नए नए घरेलू नुस्खे लेकर के आता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलता हूँ मैं आपसे कल एक और नए घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।